न्यूज कास्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नीलम दुबे। चलिए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों का। कटनी के बेलघाट क्षेत्र में होली के दूसरे दिन जीआरपी आरक्षक पर हमले का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार जीआरपी थाना कटनी में पदस्थ आरक्षक अभिषेक सिंह शाम के समय बिना वर्दी के बेलघाट क्षेत्र से गुजर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने पेड़ के नीचे बैठे कुछ लोगों को शराब पीने से मना किया, जिस पर कहासुनी शुरू हो गई। बताया जा रहा है कि विवाद बढ़ने पर अज्ञात लोगों ने आरक्षक अभिषेक सिंह के साथ मारपीट कर दी, जिससे वह घायल हो गए। घायल अवस्था में आरक्षक ने अपने स्टाफ को फोन कर घटना की जानकारी दी। सूचना मिलते ही जीआरपी और आरपीएफ की टीम मौके पर पहुंची और आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। पुलिस को देखते ही हमलावर बेलघाट बस्ती की ओर भाग गए। इसके बाद रेलवे पुलिस ने बस्ती में पहुंचकर आरोपियों की तलाश की, जिससे इलाके में हड़कंप मच गया। घटना की सूचना मिलने पर मामला कोतवाली थाना तक पहुंच गया। इसी दौरान आरोपियों की तलाश के दौरान पुलिस द्वारा अपशब्द कहने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसे लेकर कुछ स्थानीय लोगों ने पुलिस पर गाली गलौज और मारपीट के आरोप लगाए। हालांकि रेलवे पुलिस का कहना है कि उनके आरक्षक के साथ रास्ता रोककर मारपीट की गई थी और बदमाशों की तलाश के दौरान ही यह स्थिति बनी। मीडिया द्वारा क्षेत्र के कुछ युवकों से बातचीत करने पर उन्होंने बताया कि अज्ञात हमलावर घटना के बाद मौके से भाग गए थे और पुलिस केवल उन्हें ढूंढने के लिए क्षेत्र में आई थी। घायल आरक्षक अभिषेक सिंह को उपचार के लिए जिला अस्पताल के आईसीयू वार्ड में भर्ती कराया गया है। पुलिस का कहना है कि अपशब्दों का प्रयोग केवल हमलावर बदमाशों के लिए किया गया था। फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। क्या हुआ उस दिन यहाँ पे जो झगड़ा वगैरह हुआ है, पुलिसकर्मी को मार दिए हैं? भैया यहाँ कुछ लोग बैठ के पी खा रहे थे, तो उनसे विवाद हुआ है। अब कौन थे कौन नहीं ये नहीं मालूम। उसके बाद जीआरपी पुलिस आई है और जीआरपी आरपीएफ दोनों आई? जी हाँ, दोनों आई थी। हाँ, तो जो लड़के रहे नहीं मालूम कौन थे, उनके साथ उनको ढूंढे हैं, गाली गलौज उनसे हुई है, बाकी कुछ नहीं। आप भी यहीं के हैं? जी। क्या नाम है आपका? देवराज दाहिया। यहाँ पास जो आपके घर के सामने मारपीट वगैरह पुलिसकर्मी को जो सिविल में रहा उसको मारपीट हुई है, किन कारणों से हुई है? ये तो नहीं पता भैया। हम लोग घर में रहे, घर में बैठ के हम लोग कुछ कर रहे थे। उसके बाद ये नहीं पता कमल में क्या हुआ। पुलिस वाले आए, ढूंढा ढानी करे, गाली गलौज किए और उसके बाद चले गए। किसी को मारपीट तो नहीं किए? नहीं, इसके बाद नहीं पता कमल में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। मैं अपने घर में घुस गया। आप भी यहीं के हैं? जानकारी तो लगी होगी कि यहाँ होली के दूसरे दिन वाद विवाद हुआ है, एक पुलिसकर्मी को मारपीट भी हुई है। उसके बाद कुछ पुलिसकर्मियों ने उनको ढूंढते हुए गाली गलौज भी की है, तो इसमें क्या कहेंगे आप? उन लोग को ये थे जो लोग को ढूंढ रहे थे कि कौन था कौन नहीं था, बाकी वो चले गए। फिर चले गए। इसके बाद यहीं कहीं के लड़के हैं कि बाहरी लड़के रहे? बाहरी लड़के होंगे, यहाँ के नहीं थे। यहाँ के नहीं थे, बाहरी थे। यहाँ और जिसको मार दिए हैं वो भी पता नहीं कहाँ के थे। पुलिस वाले थे, बस बाद में ये पता चला। बाद में पता चला बगैर वर्दी के भी थे ना, बगैर वर्दी के थे। अच्छा, क्या नाम है आप? मोहम्मद असगर।